हाय दोस्तों, मैं हूँ प्रतीक और मैं आज आपको बताने वाला हूँ कफ काढ़ा कैसा बनाते हैं। उसके लिए सामग्री लगेगी जो कुछ इस तरह है और उसकी मात्रा मैं आपको बताऊँगा। पानी 1.5 कप, दूध 1 कप, हल्दी 1 चम्मच, काली मिर्च 2 से 3, इलायची 2 से 3, लौंग 3 से 4, अदरक 1 छोटा टुकड़ा, तुलसी के 6 से 7 पत्ते। इसके लिए आपको एक पतीले में 1 कप पानी लेना है। पानी तकरीबन 200 ml रहेगा। उसे अच्छे से उबाल लें। जैसे ही पानी उबल जाए उसमें आपको तुलसी के पत्ते डालना है। तुलसी के पत्तों को छोटे छोटे टुकड़ा करके डाल दीजिए। उसके बाद कुटी हुई लौंग डालनी है। मैंने सब मसाले कूट कर ले लिए हैं। उसके बाद इसमें आएगी काली मिर्च कुटी हुई। अभी हम डालेंगे कुटी हुई इलायची और उसका छिलका भी उसके साथ ही डाल देंगे। उसके बाद हमें जो हमारे पास अदरक है उसको भी बारीक करके उसमें डालना है। उसे अच्छे से बारीक कर लीजिए। इस काढ़े को अच्छे से गर्म कर लीजिए। ये हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा और पानी और उसे अच्छे से मिला लेंगे कुछ इस तरह से। और आधा कप पानी मैंने डाल दिया और इसे अभी अच्छे से मिक्स करके थोड़ा उबाल लेंगे कुछ इस तरह से। अच्छे से मिला लिया और उबालने दीजिए उसे थोड़ा देर। जैसे ही अच्छे से उबल जाए उसमें हम अभी डालेंगे 1 कप दूध। 1 कप दूध डाल दिया इसमें। अच्छे से मिला दीजिए और उसके बाद 1 चम्मच इसमें हल्दी गिरेगी। उसे भी अच्छे से मिला दीजिए। जब हम काढ़े को गर्म करें उसे कंटिन्यूस मिलाते जाइए। अच्छे से मिलाएंगे तो अच्छा काढ़ा बने। अच्छे से उबाल लें। हमें इस तरह उबालना है कि जो हमें अभी जितना काढ़ा दिख रहा है उससे आधा होने तरफ उसे उबालना चाहिए। इसे आप देख रहे हैं अभी काढ़ा उबल गया और पहले से अभी आधा क्वांटिटी अधिक हो गया है। आपका अभी काढ़ा रेडी हो चुका है। इसे आप भी गरम गरम पी सकते हैं। इसके पहले उसे आप छान लीजिए जिस तरह से। अभी आपका काढ़ा रेडी है। गरम गरम इसे पीजिए।
आपको काढ़ा रात के खाने के बाद लेना चाहिए, सोने से पहले, और उसके बाद आपको कुछ खाना नहीं है, पीना नहीं है, तो इसका इफ़ेक्ट अच्छा रहेगा। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।